दुनिया के ऐसे कुत्ते जिनका खर्च सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। नंबर 4 पिटबुल। दोस्तों पिटबुल को पालना इतना आसान नहीं है क्योंकि इनकी प्रॉपर डाइट करना हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि इनका महीने का खर्च करीब 10 से 15 हजार तक होता है। नंबर 3 जर्मन शेफर्ड। दोस्तों जर्मन शेफर्ड को पालना कोई आम बात नहीं है क्योंकि इनका खर्च महीने में करीब 15 से 20 हजार तक होता है, जो कि मेरे पूरे परिवार के खर्च के बराबर है। नंबर 2 गोल्डन रेट्रीवर। दोस्तों गोल्डन रेट्रीवर का खर्च भी काफी तगड़ा होता है क्योंकि 5 से 6 हजार तक तो इनके बालों का ही खर्च होता है, जिससे इनके पूरे महीने का खर्च करीब 20 से 25 हजार तक होता है। नंबर 1 अफगान हाउंड। दोस्तों इस डॉग के बाल का मेंटेनेंस खर्च ही 20 से 25 हजार तक होता है, वहीं इनके महीने का खर्च करीब 70 से 80 हजार के बीच होता है, जिसे पालना काफी महंगा पड़ता है। वैसे दोस्तों आपके पास कौन सा डॉग है, कमेंट करके जरूर बताना।